हिरन आखिर कितनी भी तेजी से भाग ले, लेकिन चीता उसे अपना शिकार बना ही लेता है। पर कैसे? इसका राज चीता के स्पिनल में होता है, जो कि एक स्प्रिंग की तरह काम करता है, इसलिए एक बार में वो 7 से 8 मीटर जंप कर देता है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो, जब चीता सडन हिरन के पास ब्लास्ट करता है तो हिरन के दिमाग को समझने का टाइम ही नहीं मिलता और लास्ट 1 सेकंड के मूवमेंट पे चीता उसके लेग्स को ट्रिप करता है, हिरन ग्राउंड पे गिरता है और कुछ सेकंड में चीता उसके गर्दन को पकड़कर काम तमाम कर देता है। क्योंकि जहाँ एक हिरन का रफ्तार 70 से 80 किलोमीटर पर आवर्स की स्पीड होती है, वही चीता का सिर्फ 100 से 120 किलोमीटर पर आवर्स की स्पीड होती है। तभी तो इस चीता को अपने आप पर इतना कॉन्फिडेंस था।